चल भाई गाड़ी बदल दिया तीन चार नंबर ये लगा ब्रेक वाला पा है ना वो ब्रेक पर रहना चाहिए लगा गिर चल छोड़ के वहाँ पहले ना ले जा परली साइड है ये छोटे पहले ब्रेक पर तो खड़ा है कोई वो चले तीन नंबर लगा हाँ शाबाश सही है सही है सही ये है इस तरह होना चाहिए चल दो नंबर लगा हमारे मध्य हल्का सा ब्रेक ले एक नंबर लगा दी रेस मध्य दस जितने छोटे गेर लाने तो रेस नहीं देनी है सर ब्रेक ले हल्का सा चल शाबाश आई गेम दिमाग में चल फिर लगा आगे बढ़ा अच्छी बात सर जिसका कहानी को देखना ये आज के जजमेंट से लगाना चाहिए चल चल साइड में लिया कर लिया ठीक है आओ जी ये फिर इधर चलाओगे पहले से किसा का लागत नहीं बढ़िया पैर का खोलना चाहिए चल